press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Hello friends, welcome to Phoenix Educare. Let us continue with the topic properties of seawater. So in the first part, we have seen about the first property of seawater, that is temperature. We have seen how the temperature of the seawater is different at different places in the world. But below the sea level, below 2000 degrees Celsius, 2000 meters, temperature of the seawater is uniform. So in the second part, we are going to study, we will study about salinity of the seawater. So let us see what is the salinity of seawater and what are the various factors that are affecting the salinity of seawater. So let us begin with this second part. See, salt is used in food we get. So salt that we are having, that we are using in our food, and that is obtained from oceans or that is obtained from seas, because seas are saline. The water is saline. Khara hota hai pani sea ka. So wahi se hume salt milta hai. So salt is, and there are also some lakes like Sambar Lake in Rajasthan that is also giving us salt. So there are lakes and most of the salt is available, that we are getting is available from sea or oceans. Salt is also used for making various chemicals and medicines. Salt is used to preserve things. You must have seen we are using salt to preserve things like fishes, etc. So for longer period of time, we are using salt in pickle also. Achar mein bhi salt use karte hai, kyunki salt use karne ke baad pickle ka life zyada ho jata hai. Jaldi kharab nahi hota hai. Salt is used in ice factories. So ice melt nahi hota hai, salt use karenge to. Aapne kabhi ice cream parlor mein ya ice cream ke shop mein dekha hoga. जब भी आइस के साथ सॉल्ट यूज़ करते हैं, सो सॉल्ट प्रिजर्व करने के लिए, आइसक्रीम को ठंडा रखने के लिए, अगर हम सॉल्ट ऐड करेंगे आइस में तो आइस जल्दी मेल्ट नहीं होता है. सो दैट इज़ द वन मोर इम्पोर्टेंस ऑफ सॉल्ट. सो सॉल्ट इज आल्सो यूज इन आइस फैक्ट्रीज. वाइल यू सी द सॉल्ट इन एक्टिविटीज फ्रॉम लेसर फाइव, वी ऑप्टेन सॉल्ट फ्रॉम सॉल्ट पैंस. सो प्लेस वेयर वी आर ऑप्टेनिंग सॉल्ट इज कॉल्ड एज सॉल्ट पैंस. द बियॉन्ड सी of the sea water increases because of salinity. So what is meaning of beyond sea? See, as we are, we know that we cannot walk on sea water, because if you are walking, our density is more, so we will go down. So if there are some objects that can float on sea water, so their density is less as compared to the sea water, as compared to the water. But because of beyond sea, because of the salinity, ke wajah se ek niche se force apply karta hai, aur pani ke niche se ek force apply karta hai. Us force ke wajah se हम कोई भी ऑब्जेक्ट वाटर के ऊपर फ्लोट कर सकता है. सो एज द सैलिनिटी इज मोर, जिस पानी में सैलिनिटी ज़्यादा होगा, जिस पानी में नमक ज़्यादा होगा, उस पानी का बियॉन्सी भी ज़्यादा होगा. यहाँ वहाँ नीचे से अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स भी ज़्यादा अप्लाई होगा. सो बिकॉज ऑफ दिस लैंड और सॉरी द सीज दैट आर हैविंग मोर सैलिनिटी लाइक डेड सी, ऑन दैट सी वी कैन सिट ऑल्सो और वी कैन वॉक ऑल्सो, बिकॉज और वी कैन फ्लोट, वी विल फ्लोट ऑन दैट सी बिकॉज ऑफ बियॉन्सी और बिकॉज द सैलिनिटी इज मोर. Because of salinity, there is one force that is exerted from the sea water. Sea ke niche se ek force apply karta hai opposite direction mein. Jis force ke wajah se jo objects agar hum sea ke upar dal rahe, ye objects us force ko force se kam hote hai, ye objects ka pressure us force se kam hota hai, uske wajah se wo objects us pe float karenge. So this is one more characteristics of sea water. So where the places where the sea where the salinity is more, there the buoyancy is also more. But if the salinity is more, then the bearable limits, the life of the water gets destroyed. So if salinity is more, then there should be some limit of the salinity. If salinity is exceeding that limit, then there will be no life in that seawater, or all the aquatic animals will die, all the aquatic life will die. So if you take example of Dead Sea, in Dead Sea nobody can survive, there are no fishes because the salinity is more, so fishes cannot survive. There are no aquatic plants also because the salinity is more. So at some limit, within some limit salinity is there, then it is okay. But as the limit is crossing, then there will be no aquatic animals or there will be no aquatic plants, because nobody can survive in more saline water. See, there is an activity given here. So I will tell you in short about this activity. See, if you take example of lemon juice, I will give another example. I will not talk about this activity. I will give another example. So if you take example of lemon juice, so we are adding lemon, we are adding sugar, we are adding salt, and we are adding water and other salts also, and we are mixing it. Suppose we are making lemon juice, and in the first place if you have added more salt, agar apne jyada salt add kar diya to hame bahut khatta lagta hai pani ya khara lagta hai pani, to hum kya karenge usme
फ्रेश वाटर ऐड करेंगे, एक तो पानी ऐड करेंगे या फिर हम उसमें शुगर ऐड करेंगे, जितना हम उसमें शुगर ऐड करेंगे या जितना हम उसमें पानी ऐड करेंगे उतना सैलिनिटी कम हो जाएगा, उतना नमक ज़्यादा मिल जाएगा उसके अंदर या डिजॉल्व हो जाएगा. सो सेम इज़ विथ सी वाटर, द प्लेसेस वेयर द सैलिनिटी इज़ मोर, जिस पानी में सैलिनिटी ज़्यादा होता है, अगर हमने उसमें फ्रेश वाटर ऐड कर दिया, तो उसका सैलिनिटी कम हो जाएगा. सो द प्लेसेस वेयर द सी वाटर इज गेटिंग मोर सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर, सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर इज फ्रॉम लेक्स और रिवर्स. सो जिस सी के पास रिवर्स ज़्यादा मीट होती है, जहाँ फ्रेश वाटर ज़्यादा सप्लाई होता है, उस सी का सैलिनिटी कम होता है. और दूसरा एक है टेम्परेचर का, अगर टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो ज़्यादा पानी इवॉपरेट होगा, पानी इवॉपरेट होने के बाद नीचे से नमक बचेगा. तो जितना इवॉपरेशन ज़्यादा होगा, जितना टेम्परेचर ज़्यादा होगा उतना इवॉपरेशन ज़्यादा होगा. सो एज द इवॉपरेशन विल बी मोर, देन द सैलिनिटी विल ऑल्सो बी मोर. सो देर आर टू कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ सी वाटर, इफ द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर इज मोर एंड टेम्परेचर इज लेस, देन द सैलिनिटी विल बी लेस. And if the supply of fresh water is less and salinity is and the temperature is more, then the salinity will be more also. We'll talk in detail about this. See, the sea is where the rate of evaporation is high. Rate of evaporation मतलब पानी कितना evaporate हो रहा है, ये depend करता है temperature के ऊपर. अगर ज़्यादा temperature होगा, high temperature होगा, if you talk of equatorial region or if you are talking about torrid zone where the temperature is more, there the rate of evaporation is also more. Is high, then the supply of fresh water is high. So the supply of fresh water will be high. So if there are many rivers that are meeting the sea and they are supplying the fresh water to the sea, so in this case what will happen, the salinity will be in control, the salinity will be less. In the seas where the supply of fresh water exceeds the rate of evaporation, agar koi sea mein fresh water ka supply rate of evaporation se exceed hota hai, jyada hota hai, matlab jitna water evaporate ho raha hai utna उससे ज़्यादा फ्रेश वाटर ऐड हो रहा है, तो वहाँ सैलिनिटी लो रहेगा, कम रहेगा. सैलिनिटी इज नॉट अफेक्टेड मच इन सीज वेयर बोथ द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर एंड इवॉपरेशन इज लो. सो अगर कोई सी में फ्रेश वाटर का सप्लाई भी कम हो रहा है और इवॉपरेशन भी कम हो रहा है, इफ़ यू टेक एग्जाम्पल ऑफ पोलर रीजन वेयर द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर इज लेस एंड इवॉपरेशन इज ऑल्सो लेस, सो दैट सैलिनिटी विल बी लो और इट विल बी कंट्रोल्ड. होप यू हैव अंडरस्टूड दिस. सी आई विल अगेन टेल यू द प्लेसेस और प्लेसेस ऑफ द सी वेयर द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर इज मोर. सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर मीन्स सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर फ्रॉम रिवर्स, लेक्स. तो जिन सी में सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर का सप्लाई ज़्यादा होता है, वहाँ सी रिवर ज़्यादा मीट करती है सी को. सो वहाँ क्या होगा, वहाँ सी वाटर में ज़्यादा फ्रेश वाटर ऐड होगा और सैलिनिटी कम रहेगा. अगर किसी एरिया में टेम्परेचर ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा होगा तो वहाँ इवॉपरेशन भी ज़्यादा होगा. जितना इवॉपरेशन होगा वाटर का, उतना नमक ज़्यादा बचेगा पानी में, उतना पानी में ज़्यादा नमक रहेगा, तो सैलिनिटी ज़्यादा होगा. सो जितना हम फ्रेश वाटर उसमें ऐड करेंगे उतना सैलिनिटी कम होगा. सो जहाँ सैलिनिटी ज़्यादा होता है तो वहाँ क्या होता है कि टेम्परेचर ज़्यादा होता है और सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर कम होता है. जहाँ सैलिनिटी कम होता है वहाँ टेम्परेचर भी कम होता है और सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर भी कम होता है या ज़्यादा होता है. सी इफ यू आर कलेक्टिंग ऑल द सॉल्ट फ्रॉम द वर्ल्ड, सो सब वर्ल्ड में जितना सी में सॉल्ट है या ओशन में सॉल्ट है, अगर हमने उसे कलेक्ट कर दिया और हमने अगर लैंड में लाया, उसे लैंड में रख दिया, स्टोर करके रखा या उस पर रखा, तो 40 माले का बिल्डिंग खड़ा हो जाएगा. इतना बड़ा इतना बड़ा सॉल्ट है वर्ल्ड में. सो इतना थिक लेयर बन जाएगा, 40 माले का जितना बिल्डिंग होता है, 40 फ्लोर का जितना बिल्डिंग होता है, उतना थिक लेयर बन जाएगा, इतना सॉल्ट है पूरे सी में या ओशन में. So it will make a 150 meters thick layer, almost equivalent to 40 floors building. So this much salt is available in our earth, or this much salt is available in our seas and oceans. See, there is a map that is given. So first we will see how the salinity is measured. See, salinity is measured on the basis of 1000 grams of water. Agar humne 1000 grams of water liya, aur usme kitna salt hume milta hai, ye dekhna hai. So agar 1000 gram mein 40 grams of सॉल्ट मिला तो वहाँ का सैलिनिटी होगा 40%. अगर 1000 ग्राम्स ऑफ वाटर में एंड वी हैव टू चेक हाउ मच सॉल्ट इज अवेलेबल इन दिट. सो हाउ वी कैन चेक, कैसे सॉल्ट को चेक करेंगे, अगर हम वाटर को हीट करेंगे तो पूरा वाटर इवॉपरेट हो जाएगा और नीचे सिर्फ सॉल्ट बचेगा. तो हम अगर सॉल्ट को काउंट करेंगे तो उसमें हमें 40 ग्राम सॉल्ट मिला. सो वहाँ का सैलिनिटी होगा 40%. सी If you take the world map, so we will see what is the salinity in the different places in the world. First, we will talk about India.
देर इज वन क्वेश्चन इन एक्सरसाइज ऑल्सो, देर इज वन क्वेश्चन दैट वाई देर आर मोर सॉल्ट पैन्स ऑन द वेस्टर्न साइड ऑफ इंडिया, वेस्टर्न कोस्ट ऑफ इंडिया देन ऑन ईस्टर्न साइड. सॉल्ट पैन्स मतलब जहाँ से हमें सॉल्ट मिलता है. सॉल्ट कहाँ से मिलेगा? जहाँ सैलिनिटी ज़्यादा होगा. सो इस एरिया में ये जो अरेबियन सी है, यहाँ अरेबियन सी है, यहाँ बे ऑफ बंगाल है. इन अरेबियन सी दर बोथ, इन द बोथ द सीज और इन अरेबियन सी एंड बे ऑफ बंगाल देयर द टेम्परेचर इज इक्वल. सो देर इज नो चेंज इन द टेम्परेचर. देर इज लिटिल बिट ऑफ चेंज बट दैट इज नॉट अफेक्टिंग द सैलिनिटी ऑफ सी वाटर. इन दिस रीजन दिस टेम्परेचर विल बी सेम. बट देर इज वन मोर कैरेक्टरिस्टिक, वी विल टॉक अबाउट सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर. सो इफ यू टेक मेनी रिवर्स ऑफ इंडिया लाइक गंगा, लाइक यमुना, ब्रह्मपुत्र और गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, महानदी, ऑल दिस रिवर्स, ऑल दिस रिवर्स आर गोइंग टू ईस्टर्न साइड. ये जो बड़े बड़े रिवर्स है इंडिया के, ये रिवर बे ऑफ बंगाल में मीट होते हैं. बे ऑफ बंगाल में अगर मीट हो रहे हैं तो ये पूरे रिवर फ्रेश वाटर का सप्लाई करते हैं, फ्रेश वाटर इसमें ऐड करते हैं. बट देर आर वेरी फ्यू रिवर्स डेट आर मीटिंग अरेबियन सी. देर आर टू मोर मोस्ट इंपॉर्टेंट रिवर्स लाइक नर्मदा एंड तापी. देर आर टू रिवर्स ओनली दैट आर मिक्सिंग देयर वाटर, दैट आर सप्लाइंग देयर वाटर टू अरेबियन सी. सो एज देर आर मोर रिवर्स गोइंग इन दिस डिरेक्शन, सो द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर विल बी मोर. एज देर आर लेस रिवर्स डेट आर गोइंग इन दिस डिरेक्शन, सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर इज लेस. सो द सैलिनिटी इज मोर. एज द सैलिनिटी इज मोर सो द सॉल्ट पैंस विल बी मोर. अगर जहाँ ज़्यादा सैलिनिटी होगा वहाँ हमें सॉल्ट भी ज़्यादा मिलेगा, तो वहाँ सॉल्ट पैंस भी ज़्यादा हो गए. और यहाँ सैलिनिटी कम है सो वहाँ सॉल्ट पैंस भी कम होंगे. सो दिस इज द आंसर फॉर दिस. देर इज वन मोर क्वेश्चन रिगार्डिंग बाल्टिक सी. बाल्टिक सी इज लैंड लॉक सी. सो देर इज वन मोर सी वी विल टॉक अबाउट दैट. दैट सी इज नेम इज डेड सी. डेड सी इज ऑल्सो लैंड लॉक सी. अगर आपको नाम से ही पता चलता होगा कि वहाँ सब लोग रह नहीं सकते, कोई रह नहीं सकता वहाँ, एक्वाटिक एनिमल्स प्लांट नहीं रह सकते, डेड हो जाएंगे, डेथ हो जाएगा उनका, क्योंकि वहाँ सैलिनिटी बहुत ज़्यादा है. बट इफ यू टेक एग्जाम्पल ऑफ बाल्टिक सी, बाल्टिक सी इज ऑल्सो लैंड लॉक सी बट देयर द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर इज मोर और वहाँ टेम्परेचर भी कम है. सो एज द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर इज मोर देयर, इफ द टेम्परेचर इज लेस एंड इफ द लैंड लॉक सी है लेकिन वहाँ सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर ज़्यादा है, तो जितना फ्रेश वाटर ऐड होगा उतना सैलिनिटी मेंटेन रहेगा. सो बाल्टिक सी में भी सैलिनिटी मेंटेन है, सो देयर द सैलिनिटी इज नॉट हाई. सी वी विल टॉक अबाउट सी. इफ यू थिंक दैट इंडिया देर इज अ अरेबियन सी और द वेस्ट ऑफ एंड द बे ऑफ बंगाल टू द ईस्ट, द सैलिनिटी ऑफ ईस्टर्न कोस्ट और अरेबियन सी सॉरी बे ऑफ बंगाल इज 34% वाइल इट इज 35% इन अरेबियन सी. वॉट कुड बी द रीजन फॉर हायर सैलिनिटी इन वेस्टर्न कोस्ट? सो आई हैव टोल्ड यू दिस आंसर. सी इफ यू टेक एग्जाम्पल ऑफ डेड सी. सो डेड सी द नेम ऑफ द सी इट सेल्फ गिव्स अस द आइडिया ऑफ कंडीशन हियर. द सी लाइंग टू द बॉर्डर ऑफ इजराइल एंड जॉर्डन, इट इज बिटवीन इजराइल एंड जॉर्डन, हैज अ सैलिनिटी ऑफ 332%. सो इफ यू कैन इमेजिन हाउ मच सॉल्ट इज अवेलेबल देयर. सो 332%, अगर हमने एक किलो 1000 grams हमने वाटर लिया तो उसमें से हमें 332 grams का सॉल्ट मिलेगा, तो इतना ज़्यादा उसका सैलिनिटी है. द एवरेज सैलिनिटी ऑफ ओशन इज 35%. सो एवरीवेयर इन द वर्ल्ड इफ यू आर टेकिंग एवरेज, सैलिनिटी ऑफ सी वाटर इज 35% और ओशन वाटर इज 35%. जॉर्डन इज द ओनली लार्ज रिवर मीटिंग दिस सी. सो ओनली लार्ज रिवर दैट इज एडिंग वाटर टू द डेड सी इज जॉर्डन रिवर. जॉर्डन इज ऑल्सो नेम ऑफ कंट्री एंड इट इज ऑल्सो नेम ऑफ रिवर. वहाँ एक रिवर है उसका नाम भी जॉर्डन है और कंट्री का नाम भी जॉर्डन है. सो जॉर्डन इज ओनली लार्ज रिवर मीटिंग द सी. लो रेनफॉल, लो सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर एंड हाई टेम्परेचर आर द रीजन ऑफ हाई सैलिनिटी. सो वॉट इज द रीजन फॉर दैट? लो रेनफॉल, रेनफॉल इज लो. अगर रेनफॉल होगा तो वहाँ फ्रेश वाटर का सप्लाई ज़्यादा होगा, वहाँ फ्रेश वाटर मिलेगा तो सैलिनिटी मेंटेन रहेगा. सो वहाँ रेनफॉल कम है. देन लो सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर, फ्रेश वाटर का सप्लाई कम है बिकॉज देर इज ओनली वन रिवर जॉर्डन रिवर. एंड हाई इवापोरेशन रेट, रेट ऑफ इवापोरेशन इज हाई. सो बिकॉज ऑफ दिस सैलिनिटी इज हाई. देर इज नो लाइफ हियर एक्सपेक्ट फ्यू यूनिसेलुलर ऑर्गन्स. सो देर आर वेरी फ्यू ऑर्गन्स और सेलुलर ऑर्गन्स, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गन जो वहाँ रहते हैं. बाकी कोई एक्वाटिक एनिमल्स नहीं है, प्लांट्स नहीं है या फिर वहाँ फिश नहीं है, कोई नहीं रह सकते बिकॉज सैलिनिटी बहुत ज़्यादा है. सो बिकॉज ऑफ द हाई सैलिनिटी सैलाइन पिलर्स हैव डेवलप्ड, सम ऑफ देम केम आउट ऑफ द सरफेस. सो यहाँ बहुत पिलर्स बन गए, ये ऐसा सॉल्ट बन गया, ये आप व्हाइट कलर का देख रहे हो, ये सॉल्ट है, ये सॉल्ट के पिलर्स बन गए बिकॉज देर इज मोर एंड मोर सॉल्ट अवेलेबल हियर. देर इज इफ यू मस्ट बी नोइंग अबाउट सी लेवल. सी लेवल होता है मतलब सी है उससे कितना हाई एरिया है. अगर माउंटेन है तो बहुत हाई होता है सी लेवल से. सो हम एलिवेशन काउंट करते हैं, माउंटेन का हाइट काउंट करते हैं सी लेवल से. बट इन केस ऑफ इजराइल और इन केस ऑफ डेड सी देर आर सम प्लेसेस इन द डेड सी दैट आर बिलो सी लेवल. सी लेवल से 400 मीटर्स तक नीचे है.
तो वहाँ 400 नीचे, अगर हम बोल सकते हैं कि वहाँ 400 मीटर्स का गड्ढा है, सी वाटर सी लेवल से नीचे का जगह है. सो इट इज़ मोर लेस दैन 4000 मीटर्स. सो दिस इज द प्लेसेज दैट आर हैविंग लोएस्ट एलिवेशन ऑन द अर्थ. सम ऑफ द एरियाज आर हैविंग एलिवेशन और एल्टीट्यूड ऑफ माइनस 400 मीटर्स. एल्टीट्यूड मतलब हाइट, सी लेवल से कितना हाइट है, तो माउंटेन का बहुत ज़्यादा होता है. इफ़ यू टेक एग्जाम्पल ऑफ माउंट एवरेस्ट, तो उसका हाइट है 8848 मीटर्स. सो ये सी लेवल से, सी का जो लेवल है उससे 8848 मीटर्स अबाव है, ऊंचा है. अगर हम डेड सी का बात करेंगे तो डेड सी में कुछ जगह है जो 400 मीटर्स नीचे है, बिलो द सरफेस, अंडरग्राउंड है. सी वी विल टॉक अबाउट व्हाट इज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सैलिनिटी एंड टेम्परेचर इन डिफरेंट जोन्स इन द अर्थ. वी हैव ऑलरेडी डिस्कस अबाउट दिस इन द फर्स्ट पार्ट. वी हैव डिस्कस अबाउट ट्रॉपिक जोन, टॉरिड जोन, और वी हैव डिस्कस अबाउट मिड लैटिट्यूड रीजन एंड पोलर रीजन. सो वी विल अगेन डिस्कस अबाउट दिस. The uneven distribution of temperature on the earth, we have seen the temperature of the earth is not unique everywhere. It, in the equatorial region, we are getting more heat, so the temperature is more. If you are going to polar region, then the temperature is less, so the heat is also less. So the uneven supply of fresh water, etc., affects the salinity of seawater. In tropical zone, means Tropic of Cancer or Tropic of Capricorn ke beach ka zone. Tropical zone, temperature is higher and the rate of evaporation is also higher. Therefore, the salinity is also higher. So, जहाँ temperature ज़्यादा होगा वहाँ rate of evaporation भी ज़्यादा होगा, तो वहाँ salinity भी ज़्यादा होगा. Around 5 degree north and 5 degree south of equator, equator से 5 degree north और 5 degree south, the equatorial calm belt, the sky is cloudy for longer period of time. Convectional rainfall occurs every day. So, every day there is rainfall in this region. Equator के पास रोज़ rainfall होता है. So, convectional rainfall होता है. Large rivers like Congo, Amazon in equatorial region meet the sea. So as rivers are meeting the sea, so they are bringing fresh water. So the fresh water supply is more. So therefore the supply of fresh water is abundant or more. But because of higher temperature, rate of evaporation is more. And therefore the seas in this area are more saline. Is seas mein supply of fresh water bahut jyada hai. Lekin utna hi evaporation bhi jyada hai. Kyunki wahan temperature jyada hai, heat jyada hai. So, जितना फ्रेश वाटर ऐड हो रहा है उतना ही फ्रेश वाटर इवोपरेट हो रहा है, या सलाइन वाटर भी इवोपरेट हो रहा है. जितना फ्रेश वाटर ऐड हो रहा है उतना ही उससे ज़्यादा फ्रेश वाटर इवोपरेट हो रहा है. सो द टेम्परेचर इज मोर एंड सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर इज ऑल्सो मोर, बट टेम्परेचर इज मोर देन द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर, सो द सलाइनिटी इज ऑल्सो मोर. नेक्स्ट वी विल टॉक अबाउट मिड लैटिट्यूड जोन. मिड लैटिट्यूड जोन इज 25 डिग्री टू 35 डिग्री नॉर्थ एंड साउथ. ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न के नीचे, ये जो जोन है मिड लैटिट्यूड जोन है, और वी आर ऑल्सो कॉलिंग दैट दिस जोन एज टेम्परेट जोन. इफ यू आर नॉट अंडरस्टैंडिंग अबाउट टेम्परेट जोन एंड टॉरिड जोन, मिड लैटिट्यूड जोन, प्लीज रिफर द फर्स्ट पार्ट ऑफ दिस वीडियो, फर्स्ट पार्ट ऑफ दिस चैप्टर. इन द स्टार्टिंग ऑफ दैट वीडियो आई हैव एक्सप्लेन्ड एवरीथिंग अबाउट द टॉरिड जोन, टेम्परेट जोन और पोलर रीजन जोन एंड हाउ द हीट इज डिस्ट्रीब्यूटेड. सो वी विल कंटिन्यू अबाउट दिस. थस द सैलिनिटी ऑफ सी वाटर इज फाउंड टू बी हायर. सो वॉट इज द रीजन द सैलिनिटी ऑफ सी वाटर इज हायर इन मिड लैटिट्यूड जोन? इट इज बिकॉज the rainfall is less in this region, so the supply of fresh water is less, and supply of fresh water from river is also low. But this zone have hot deserts of the world, therefore the salinity of sea water is found higher here. So is region mein deserts available hai, deserts available hai, to deserts mein dhoop jyada hoga, dhoop jyada hai lekin supply of fresh water bhi kam hai. So if you we took example of dead sea is example of this mid latitude region. Dead sea mid latitude region mein aata hai, so wahan टेम्परेचर भी कम है फ्रेश वाटर का, सॉरी टेम्परेचर ज़्यादा है, सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर कम है, रेनफॉल भी कम है, उसके वजह से वहाँ सैलिनिटी ज़्यादा है. सो इफ यू टॉक अबाउट टेम्परेट जोन, तो सन रेज आर स्लैंटिंग एंड देयरफॉर द टेम्परेचर आर लोअर. सो सन रेज स्लैंटिंग है तो वहाँ हीट बहुत कम मिलता है, तो वहाँ टेम्परेचर कम है, लोअर है. बिकॉज ऑफ द मेल्टिंग ऑफ द स्नो, एज द स्नो इज मेल्टिंग द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर इज मोर एंड देयरफॉर द दिस जोन सैलिनिटी डिक्रीजेस विद इंक्रीजिंग लैटिट्यूड. जितना हम ऊपर की तरफ जाएंगे, पोलर रीजन की तरफ जाएंगे, या नीचे की तरफ जाएंगे, अंटार्कटिक सर्कल की तरफ जाएंगे, वहाँ पोलर रीजन है या वहाँ आइस अवेलेबल है, ग्लेशियर अवेलेबल है, तो वहाँ ग्लेशियर मेल्ट करेंगे तो उस रीजन के सीज को फ्रेश वाटर का सप्लाई मिलेगा. ग्लेशियर्स आर द सोर्स ऑफ फ्रेश वाटर, सो उस रीजन में फ्रेश वाटर का सप्लाई मिलेगा. तो जितना फ्रेश वाटर सप्लाई होगा उतना वहाँ का सैलिनिटी मेंटेन रहेगा. सो अगर वहाँ टेम्परेचर इवापोरेशन कम है, टेम्परेचर कम है, तो इवापोरेशन भी कम है, बट द सप्लाई ऑफ फ्रेश वाटर इज मोर बिकॉज ऑफ दिस सैलिनिटी इज लेस इन टेम्परेट जोन. इन द पोलर एरियाज टेम्परेचर इज वेरी लो, इवापोरेशन इज ऑल्सो वेरी लो, लेस इन पोलर रीजन, सो सैलिनिटी इज लो. सो वी हैव सीन नियर द इक्वेटर और नियर द मिड लैटिट्यूड रीजन देयर द सैलिनिटी इज मोर.
and near the temperate region and in the polar region, the temperature salinity is low. Landlocked seas have high salinity than open seas as the rate of evaporation is more there and lack of supply of fresh water. We have seen example of Dead Sea. Dead Sea, the rainfall is also less. Fresh water supply is also less because there is only one river, that is Jordan River, that is bringing water to the Dead Sea. And the rate of evaporation is more because of the high temperature. So because of all these things, the salinity is more in Dead Sea or in this region, landlocked region. Thus, there is difference of salinities in open and enclosed seas. In the open sea, the salinity is maintained because from other parts of the ocean or other parts of the sea, there the water will come. But in the landlocked sea, there is no supply of fresh water. So the salinity will be more. For example, average salinity of Mediterranean Sea. Mediterranean Sea is also landlocked sea. It is between Asia and Europe. If you see the world map, it is between Asia and Europe. It is landlocked from every side, everywhere, from all the four sides there is land. So the salinity is 39%, while the salinity of most saline oceans, that the Atlantic Ocean, is 35%. So world mein sabse zyada saline ocean hai Atlantic Ocean ka salinity sabse zyada hai, wahan 35% salinity hai. But Mediterranean Sea, that is landlocked, so ye landlocked is charo jagah jiske land hai, वहाँ 39% salinity है. So hope you have understood salinity also. If you have understood, please share the video with your friends and don't forget to subscribe the channel and please share this video with your friends and thank you for watching.